फीचर मैंने लगाया है कि अगर स्टैंड नीचे हो ना तो ये बाइक चालू नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये देखिए अभी चालू नहीं हो रहा है, गाड़ी न्यूट्रल है बराबर। और जैसे ये स्टैंड ऊपर करेंगे गाड़ी देखिए अपना चालू हो जाएगा, ठीक है। जैसे नीचे करेगा ना तो बंद हो जाएगा।